इस वीडियो में आपको सुनाई जाएगी बहुत ही परेशान कर देने वाली आवाजें। तो स्टार्ट करते हैं। नंबर 1 पे है टेरिबल। अरे यार, ये तो सच में परेशान कर देती है ये आवाज, बच्चों के रोने की। ईयर्स ब्लीड। बंद करो इसे। अरे भाई, लेवल 3, ये तो सबसे खतरनाक है। आपको इसमें से सबसे खराब आवाज कौन सी लगती है हमें कमेंट करके बताएं।